अस्सलातु खैरुम मिनन नौम। लब पर मेरे सरकार की मिदहती होगी, जिसके लब पर मेरे सरकार की मिदहती होगी। और मुंतज़िर हशर में उसके लिए जन्नत होगी। मुंतज़िर हशर में या रसूल अल्लाह, या गौस जिंदाबाद। ताजु शरिया, ताजु शरिया। मुंतज़िर हशर में उसके लिए जन्नत होगी। मुंतज़िर हशर में और शेर देखें, जरा तड़प के कहें सुभान अल्लाह। मुंतज़िर हशर में उसके लिए जन्नत होगी। और बाद में हो खुदा का दीदार। बाद में होगा हमें मर के खुदा का दीदार। पहले तो कब्र में आका की ज़ियारत होगी। पहले तो कब्र में आका की ज़ियारत होगी। पहले तो कब्र में क्या कहने, बहुत उम्दा। ये भी शेर मुलाजा करें और मोहब्बत से कहें सुभान अल्लाह। एक मर्तबा जरा लहक के कहें सुभान अल्लाह। मुंतज़िर हशर में उसके लिए जन्नत होगी। मेरे मुर्शिदी रहबर है जनाबे अख्तर। मेरे मुर्शिदी मेरे रहबर है जनाबे अख्तर। वो जहाँ होंगे वहीं पर मेरी जन्नत होगी। फैजाने ताजु शरिया, फैजाने मुफ्ती आज़म हिंद। इश्क मोहब्बत, इश्क मोहब्बत, प्यार मोहब्बत, प्यार मोहब्बत। नारे तकबीर। मुंतज़िर हशर में उसके लिए जन्नत होगी। मुंतज़िर हशर में वापस कह दो और तड़प के कह दो। अपने माँ बाप के नाम पर कह दो सुभान अल्लाह। एक मर्तबा कहें ख्वाजा के नाम पर सुभान अल्लाह। कि वो कभी मुल्क का गद्दार नहीं हो सकता। वो कभी मुल्क का गद्दार नहीं हो सकता। जिस बशर को मेरे ख्वाजा से मोहब्बत होगी। जिस बशर मोहब्बत तड़प के कह दो अपने माँ बाप के नाम पर कहो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। शायर अहले सुन्नत मुस्तकीम भाई बधाइयों नहीं। जी जी बिल्कुल।
माशाल्लाह फरमा रहे थे गौसे आजम के ताल्लुक से मनकबत आगे जो दुनिया में ये पर्दे का उजाला बहुत खूब जिंदाबाद। पहला है जो दुनिया में ये पर्दे का उजाला, पहला है जो दुनिया में ये पर्दे का उजाला, पहला है जो दुनिया में ये पर्दे का उजाला, कि पहला है जो दुनिया में ये पर्दे का उजाला, पहला है जो दुनिया में ये पर्दे का उजाला, पहला है जो दुनिया में ये पर्दे का उजाला, पहला है जो दुनिया में ये पर्दे का उजाला, पहला है जो दुनिया में ये पर्दे का उजाला, पहला है जो दुनिया में ये पर्दे का उजाला, है फातिमा ज़हरा के दुपट्टे का उजाला। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, मसलके आला हजरत, नारे तकबीर, सारे हिंदुस्तान दिलशाद अदा नूरी, जिंदाबाद जिंदाबाद। क्या बात है, जरा लहर के कहीं सुभान अल्लाह। बारिश भी रुकने वाली है, बारिश भी रुकने पहला वाली है। है जो दुनिया में ये पर्दे का उजाला, पहला है जो दुनिया। माशाल्लाह सैयद साहब का साउंड बहुत अच्छा बोलता है, जरा लहर के कहीं सुभान अल्लाह, और मचल के कहीं सुभान अल्लाह। शेर देखें कितना अच्छा है, कि कहता है ये शबीर के सजदे का उजाला, कहता है ये शबीर के सजदे का उजाला, तड़प के कह दो कि कहता है ये शबीर के सजदे का उजाला, कहता है ये शबीर के सजदे का उजाला, कि कहता है ये शबीर के सजदे का उजाला, कहता है ये शबीर के सजदे का उजाला, कहता है ये शबीर के सजदे का उजाला, कहता है ये शबीर के सजदे का उजाला। देखो तो मेरी, देखो देखो तो मेरी माँ के मुसल्ले का उजाला, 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 देखो तो मेरी माँ के मुसल्ले का उजाला। और मोहब्बत से कहेंगे, पढ़ते रहिए दिलशाद भाई, पढ़िए पढ़िए, बहुत अच्छा, सुभान अल्लाह। पढ़ते रहो दिलशाद भाई। शेर कितना अच्छा है, शेर बहुत दमदार है। कहे नूरे अली, अभी हजरत फरमाते हैं अली जी जी, कहे नूरे अली, नूरे हसन, फातिमा शबीर, नूरे अली, नूरे हसन, फातिमा शबीर, मोहब्बत से कह दो, नूरे अली, नूरे हसन, फातिमा शबीर, नूरे अली, नूरे हसन, फातिमा शबीर, है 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 नूरे अली, नूरे हसन, फातिमा शबीर। आका का घराना, आका का घराना है उजाले का उजाला, आका का घराना। और शेर देखिए, बारिश रुक गई है, जरा लायक के गाँव से माशाल्लाह लगा कि जैसे जलसा भी शुरू हुआ।
माशाअल्लाह बहुत अच्छी समातें हैं आपकी। अल्लाह आपकी समातों को सलामत रखे। अब मोहब्बत से कहूँ सुभान अल्लाह और तड़प के कहते हैं यार इधर देखिए हमको, इस वक्त हमको देखिए जरा लहक के कहें सुभान अल्लाह। देखें शेर कितना अच्छा है कि खुर्शीद की किरणें बिज से देख न पाई। क्या बात है, बहुत खूब। खुर्शीद की किरणें बिज से देख न पाई, खुर्शीद की किरणें बिज से देख न पाई, खुर्शीद की किरणें बिज से देख न पाई, खुर्शीद की किरणें बिज से